हेलो आवर ब्यूटीफुल व्यूअर, स्वागत है आज आपका फिर से एक नए वीडियो में जहां हम घूम रहे हैं रामोजी फिल्म सिटी। पिछले वीडियो में हमने आपको दिखाया है बाहुबली का बहुत ही खूबसूरत सेट, साथ ही हमने दिखाया और भी बहुत सारे सुंदर सुंदर फिल्म के सेट जो यहाँ पर बने हुए हैं। वर्ल्ड का लार्जेस्ट फिल्म सिटी में फिलहाल हम लोग हैं और अभी भी यहाँ दिखाने को आपको बहुत कुछ है, जैसे कि खूबसूरत सेट, ये जापान और जयपुर के महल यहाँ पर आपको आज हम दिखाने वाले हैं। साथ ही आपको बताने वाले हैं, दिखाने वाले हैं कुछ ऐसी फिल्म टेक्निक्स जिससे कि फिल्म बनाई जाती है जो शायद ही आपने आज से पहले कभी देखा होगा और आपके दिमाग में से एक क्वेश्चन तो जरूर आता होगा, आखिर ये मूवी बनी कैसी है। ये अवतार जैसी मूवी, रामायण जैसी मूवी, तो सब कुछ आज आपको यहाँ पर एक सीखने को मिलने वाला है। और साथ ही हम देखने वाले हैं बहुत ही जगमगाता हुआ विंटर कार्निवल परेड, जिसमें हम एक्सपीरियंस करने वाले धमाकेदार डांस परफॉर्मेंस, म्यूजिक और बहुत कुछ। तो देरी किस बात की, बढ़ते हैं आगे और दिखाते हैं आपको एक एक करके सारी चीजें। तो दोस्तों, आप मेरे पीछे जो बिल्डिंग्स देख रहे हैं ना, ये एक एक जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग, इतनी सारी, इस सब बिल्डिंग के अंदर बहुत सारे सेट्स बने हुए हैं अलग अलग मूवी के। जैसे मूवी होता है, जैसे रिक्वायरमेंट होता है। फिलहाल हम इस बिल्डिंग के सामने और यहाँ पर मटका मूवी की शूटिंग हुई है और इसका सेट अभी भी यहाँ पर रेडी है। तो हम फिलहाल जा रहे हैं इस मटका मूवी के सेट देखने के लिए, कैसा सेट बना हुआ है। तो चलिए देरी किस बात की, फटाफट अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या है इस बिल्डिंग में और कैसा दिखता है मटका मूवी का सेट। मटका मूवी का सेट देखने के बाद हम यहाँ बाहर आ चुके हैं और आप यहाँ बोर्ड लगा हुआ देखेंगे जहां पर आपको डिफरेंट सेट्स के बारे में बताया गया है, जिनमें से बहुत सारी चीजें हम ऑलरेडी लास्ट वीडियो में कवर कर चुके हैं। अगर नहीं देखा आपने, जाकर जरूर देखें। तो फिलहाल हम यहाँ पर आ चुके हैं साहस के सामने, जो कि यहाँ पर एक एडवेंचर सेक्शन है यहाँ पर, जहां पर आपको बहुत सारे कुछ देखने को मिलने वाले। आप यहाँ एडवेंचर राइड कर सकते हैं, टीम एक्टिविटीज कर सकते हैं, फन एक्टिविटीज कर सकते हैं, लेकिन ये काफी टाइम टेकिंग है। तो हमारे पास फिलहाल उतना टाइम नहीं है, तो हम फिलहाल इसको स्किप करें। लेकिन अगर आप यहाँ आए तो प्रॉपर प्लानिंग के साथ आए, ताकि आप इस प्लेस को भी, इस जगह को भी एंजॉय कर सके। अब हम आ गए हैं यूरोपियन स्ट्रीट पे। ये देखिए, ये बिल्डिंग्स बिल्कुल रियल लग रही हैं और ये बहुत ही सुंदर है, बट ये रियल नहीं है। अब हम फिलहाल आ चुके हैं लाइव फिल्म मेकिंग देखने को और आप यहाँ नोटिस करेंगे आर्टिस्ट ने जो ब्लैक कलर का सूट पहना हुआ है, उसके ऊपर छोटे छोटे व्हाइट कलर के ऑप्टिकल सेंसर्स लगे हुए हैं और ऊपर आप देखेंगे तो ब्लू कलर के कैमरास लगे हुए हैं जो कि ऑप्टिकल मूवमेंट को कैप्चर करते हैं। तो जो भी आर्टिस्ट ने एक्टिविटी कर रहा है, आप वहाँ स्क्रीन में देखेंगे सेम चीज स्क्रीन में परफॉर्म हो रहा है और जो भी एक्टिविटी आर्टिस्ट कर रहा है आपको वही रिकॉर्ड होकर स्क्रीन पे दिख रहा है, जो कि फिलहाल यहाँ अवतार मूवी का सेट बना हुआ है। सोचिए, सेम टेक्नोलॉजी को यूज करके आज मार्वल, अवतार जैसी मूवीज बन रही है। तो आज टेक्नोलॉजी कितना एडवांस हो चुका है और फिल्म मेकिंग और वीएफएक्स किस लेवल पे पहुंच चुका है। लाइव फिल्म मेकिंग का एक्सपीरियंस करते करते हम भी इस मूवी का हिस्सा बन चुके हैं। अब देखिए, हम लोग रामोजी फिल्म सिटी घूम रहे हैं और घूमते घूमते हम पहुंच गए हैं लंदन की सड़कों पे। है ना बिल्कुल ये अमेजिंग एक्सपीरियंस। और इस सारा कमाल है ग्रीन कर्टन इफेक्ट का, जिसके बारे में आप में से बहुत सारे लोगों को जरूर पता होगा। डांसिंग हो रही है यूरोपियन स्ट्रीट पे। यूरोपियन स्ट्रीट में एक तरफ तो डांस और मस्ती चल रही है और यहाँ दूसरी तरफ कोई एक अवार्ड फंक्शन चल रहा है। बट अफसोस की बात है, हमें तो वहाँ एंट्री नहीं है। बट हमें क्या, हमें तो और भी बहुत कुछ है जो देखना और घूमना है। आप सोचते होंगे कि मूवीज में जो एयरपोर्ट्स दिखाते हैं वो रियल होते हैं, बट ऐसा नहीं होता। मतलब सम टाइम ऐसा नहीं होता। अब हम लोग आ गए हैं एयरपोर्ट के सेट पे, जो कि बिल्कुल रियल एयरपोर्ट जैसा लग रहा है। देखिए, यहाँ पे इन्होंने प्लेन भी बना दिया। चलिए जाते हैं अंदर। तैयार बोर्ड करने के लिए आप लोग भी हमारे साथ बोर्ड कर सकते हैं।
फिलहाल हम बोर्ड कर चुके हैं फिल्मों वाली प्लेन के अंदर और देखने में तो ये बिल्कुल भी रियल लग रहा है, बट मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल रियल नहीं है और यहाँ पे सिर्फ फिल्मों का शूटिंग होता है। यहाँ आने के बाद पता चलता है कि रावण मूवी इसी एयरपोर्ट के सामने शूट हुई है। फेक वाली। Behind this beautiful gardens, okay? So, unless तो देखिए प्रपोजल सीन्स के लिए यूज करते हैं यहाँ पे हार्ट बीट गार्डन, ओके? हीरो प्रपोज किया, हीरो ने बोल दिया आई डोंट वांट यू, ब्रेकअप हो गया ना? ऐसे देखिए। अब हम आ चुके हैं हवा महल में। I mean, हैदराबाद में हम लोग हवा महल घूम रहे हैं, छोटी बात है क्या। देखिए कितना खूबसूरत है, बिल्कुल रियल लग रहा है, बट ये रियल नहीं है। आपको बता दूं मैं, ये बनाया हुआ एक छोटा सा सेट है जो मूवीज़ में यूज़ किया जाता है। कोई भी पुरानी मूवीज़ या फिर मुगलों की मूवीज़ जब बनाई जाती है उसके लिए सेट का यूज़ किया जाता है। बहुत ही खूबसूरत ढंग से सेट बनाया हुआ है। आई मीन ये लग ही नहीं रहा है कि कुछ भी फेक है, एकदम रियलिस्टिक। और देख सकते हैं यहाँ सनसेट होने वाला है और यहाँ से आपको पूरा रामोजी फिल्म सिटी का एक व्यू देखने को मिलेगा। 2000 एकड़ के आसपास के स्पेस पे बना हुआ है और नीचे जापानीज़ गार्डन भी आप देख सकते हैं, वहाँ भी हम जाने वाले हैं। तो सोच सकते हैं कितना बड़ा दिख रहा है, लास्ट तक वहाँ आपको दिख रहा है। वहाँ पर देखिए बिल्डिंग उतनी दूर से, और इधर देख से लेफ्ट हैंड साइड में देख सकते हैं कितने बड़े बिल्डिंग्स। देखिए सब इसके अंदर ही आता है। इतना बड़ा फिल्म सिटी पूरे वर्ल्ड का सबसे बड़ा फिल्म सिटी है यहाँ हैदराबाद में और हमारे इंडिया में। चल नीचे चलते हैं, आपको जापानीज़ गार्डन दिखाते हैं। जहाँ जहाँ जैसा सेट वहाँ वैसा सा रेस्टोरेंट और वैसा ही खूबसूरत सा सब कुछ बनाया हुआ है। ये देखिए महारानी जी को, सब कुछ बहुत अद्भुत है। अगर आप फोटो लेने के शौकीन हो तो ये जगह आपके लिए जन्नत है, जन्नत। I mean, look at this place, कितना खूबसूरत है। आप यहाँ आओ और बहुत अच्छी अच्छी फ़ोटोज़ खिंचाओ और सोशल मीडिया पे अपलोड करो। सबको तो यही लगेगा कि आप रियल महल घूम रहे हो यार, कहीं जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी आपको। तो इस गार्डन से होते हुए आपको लेके चलते हैं हम सीधे जापान और दिखाते हैं वहाँ का सेट कैसा है। देख सकते हैं पार्क बहुत खूबसूरत है और बहुत सारा चीज़ का यहाँ पर, बहुत सारे मूवीज़ के बहुत सारे सीन्स का यहाँ पर शूटिंग हुआ है और सबका तो नाम मुझे याद नहीं है। बहुत सुंदर है, देखिए कितना जापानीज़ गार्डन बहुत खूबसूरत बनाया है भाई। अब हम पहुंच गए हैं बर्ड सेंचुरी, जो कि 5:30 तक ही ओपन रहता है। तो आप कोशिश करो कि सब कुछ देखने के बाद एटलीस्ट 5:30 से पहले यहाँ पहुंच जाओ, ताकि आप यहाँ पे खूबसूरत खूबसूरत पक्षियों को देख सको। देखिए अब जा रहे हैं बर्ड देखने के लिए। ये मजेदार है, डिफरेंट बर्ड्स और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है सामने का नज़ारा। वाओ, कितने सुंदर सुंदर क्यूट बर्ड्स हैं, बिल्कुल डक जैसे लग रहे हैं, बट ये डक नहीं है और मुझे इनका नाम तो नहीं पता, बट ये बहुत ही ज़्यादा क्यूट है। और इस बर्ड सेंचुरी में तो सारे इतने सुंदर और डिफरेंट डिफरेंट बर्ड्स, मैंने तो इसको पहले कभी नहीं देखा। बहुत ही मज़ा आ रहा है यार देख के। और ये वाटरफॉल देखिए कितना खूबसूरत है। ऐसे लग रहा है कि फेक है, बट दे आर रियल बर्ड्स। हेलो, अरे कहाँ जा रहे हो? नो, मैं स्ट्रेंजर से बात नहीं करती। कितना मस्त है, लेकिन देखो कितना जबरदस्त लग रहे हैं। ये तो विंग्स है। लव बर्ड्स। देखो क्या मजे में झूला झूल रहा है। और यहाँ तीनों बहन पंचायती करते हुए। भाई सेट देख के तो मजा आया, लेकिन बर्ड्स को देख के भी और उतना ही मजा आ रहा है मुझे तो।
तो रिकॉर्ड करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि सब केज के अंदर है थोड़ा सा, तो कैमरा पोजीशन करने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है। ठीक से आ नहीं पा रहा है, मैं ले नहीं पा रहा हूँ ठीक से। सच में दोस्तों बहुत खूबसूरत है। इसको देखिए ऐसा लग रहा है जैसे कि इसका चोच इनका पेंट किया हुआ है। खूबसूरत। क्या इसको स्कारलेट कुछ बोलते हैं ना, स्कारलेट मैकाओ, स्कारलेट मैकाओ। कितना खूबसूरत कलर है इसका। अरे वाह, इसको देखिए, ऐसा लग रहा है जैसे सर पे ताज है। इनको देखो ग्रुप में मीटिंग कर रहे हैं। इतने खूबसूरत खूबसूरत बर्ड्स यार, हम लोग पहले ये सेक्शन को बिल्कुल स्किप करने वाले थे। हमें लगा था हमारे पास टाइम नहीं है, हम लोग कवर नहीं करते हैं, बट यहाँ आने के बाद जो मज़ा आया, अच्छा हुआ कि हम लोग यहाँ पे आए और हमने इस जगह को स्किप नहीं किया है। इतने सारे बर्ड्स, मैंने हाफ एन आवर में इतने सारे इतने सुंदर सुंदर बर्ड्स देखे, देख के तो लगा कि मज़ा ही आ गया। और इसको देखो, ऐसा लग रहा है मटकी लेके घूम रहा है। सबसे अंत में दुनिया का सबसे बड़ा पंछी जो कि ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग बोलते हैं जिसको, देख सकते कितने बड़े होते हैं। और यहाँ नीचे एक मोर भी है। वाह, आई मीन मोरनी। मोर होते तो पंख ज्यादा सुंदर होते हैं। ये देखो हमारे पास आ गया है तो बिल्कुल। दोस्तों यहाँ इतना कुछ है दिखाने को आपको, इतनी सारी चीजें कि एक तो पहले इतना खूबसूरत सेट है, उसके एडवेंचर पार्क है, बर्ड सेंचुरी है, बटरफ्लाई पार्क है। आई मीन इतना कुछ है ना कि एक एक टॉपिक पे, एक एक प्लेस पे एक एक वीडियो बन सकता है। बट फिलहाल वक्त कम है और हमें सब कुछ एक ही दिन में समाप्त करना है। तो जितना कोशिश कर रहा हूँ मैं, जितना आपके लिए हो सके सब कुछ कैप्चर कर रहा हूँ और आपको दिखा सकूँ। ये देखो दोनों आ रहे हैं इधर हमारी तरफ। देखिए ऑस्ट्रिच के एग्स भी रखे हुए हैं। सो बर्ड सेंचुरी से हम बाहर आ चुके हैं, शाम का वक्त हो चुका है। निकलने से पहले हमने थोड़ी बहुत शॉपिंग भी की, लेकिन कहते हैं ना कितनी भी कोशिश कर लो कुछ ना कुछ छूट ही जाएगा। कुछ वैसा ही हाल यहाँ पर है, लेकिन अभी भी बहुत कुछ है देखने के लिए। शाम के वक्त में यहाँ का नज़ारा कुछ अद्भुत ही होता है। यहाँ की लाइटिंग्स काफी वाइब्रेंट होती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं शाम के नज़ारे यहाँ पर। सच कहूँ तो बहुत थक गए पूरा दिन घूमते घूमते। सच में सेट इतना बड़ा है ना कि आपको कवर करते करते आपकी हालत खराब हो जाएगी, लेकिन मजा भी उतना ही आएगा। अब देखिए शाम का समय भी है और यहाँ पर लाइटिंग्स वगैरह देख सकते हैं, इसका भी एक अलग ही अनुभव मिलने वाला है। वाव, इतना वाइब्रेंट कलर, लाइटिंग इतनी जबरदस्त। ये दिन में तो खूबसूरत था ही, अभी लाइटिंग की वजह से तो ये इतना सुंदर जगमगाया है कि देखते ही बनता है। और ये म्यूजिकल गार्डन भी रात में देखने में बिल्कुल अलग ही लग रहा है, इतनी खूबसूरत लाइटिंग। सच कहूँ ना तो मुझे जमशेदपुर वाले 3 मार्च की याद आ गई। वहां भी कुछ ऐसा ही लाइटिंग होता है, लेकिन ये बहुत बड़ा एरिया है और बहुत वाइब्रेंट है। सच कहा यार, मुझे भी बचपन की याद आ गई जब 3 मार्च हम लोग घूमा करते थे जमशेदपुर में, बस इस लाइटिंग के लिए हम लोग जाया करते थे। और बहुत खूबसूरत लग रहा है। तो मैं सजेस्ट करूंगा अगर आप यहाँ आ रहे हैं तो शाम को रुकना बिल्कुल भी मिस ना करें। ऐसे तो फिलहाल विंटर कार्निवल चल रहा है, तो वहाँ कार्निवल परेड भी हमें देखने को मिलने वाला है, लेकिन ये लाइटिंग भी आप बिल्कुल मिस ना करें, क्योंकि असली खूबसूरती आपको शाम में देखने को यहाँ मिलने वाली है। सो घूम फिर के हम लोग वापस वहीं पे पहुंच गए जहां पे हमने ये जर्नी स्टार्ट की थी। और आप देख सकते हो कार्निवल की तैयारी पूरी जोरों शोरों से चल रही है, तो हमने भी अपना सीट पकड़ लिया है और एंजॉय करने के लिए बैठ गए हैं। तो देख के तो लग रहा है कि कार्निवल परेड बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। और एक महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपको दे दूं कि अगर आपको एक कार्निवल परेड देखना है तो आप कोशिश करें दिसंबर और जनवरी के आसपास ही यहाँ आएं, क्योंकि उसी वक्त विंटर कार्निवल फेस्ट यहाँ जो है ऑर्गेनाइज किया जाता है और उस वक्त यहाँ सब कुछ देखने में बहुत मजेदार होता है। कितना मजा, चलिए आगे देखते हैं साथ में और पता करते हैं।
सचमुच में बहुत बड़ी है। उसने हिम्मत नहीं हारी। उसे मम्मी पापा के सीख याद थी। उसे मालूम था कि समस्या का हल होता है और बस उसे तलाशना पड़ता है। राहुल उस गहरे गड्ढे में सोच विचार करता हुआ टहल रहा था। चकरक चीचाचो चकलोरम गंडो वंडो रकरकटम अक्को टक्को इडी गिडी गिडी गो इडी पाई चिकी चकचो गिली गिली मल सुलु सुलु मल मकरक हुकु बुकुरे चकलक बिक्को चिक्को सिली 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 तुम चकलक चिकी चकचो यही तो दादा जीन है जिन्होंने उसको बचाया और गड्ढे से बाहर निकाला है। इतना सुनते ही पूरे परिवार ने दादा जीन का धन्यवाद किया और उन्हें डिनर पर आमंत्रित कर लिया। ऐसे सभी गेस्ट को डिनर के साथ साथ पापा की सुंदर कविताएं भी सुनने को मिलती थी। अगले दिन राहुल और माया आता हूं। इस पर माया ने कहा, इसमें दादाजी कैसे तुम्हारी मदद करेंगे? दादाजी ने जैसा ही ये सुना, उन्होंने कहा कि मेरे मालिक, मैं कुछ भी कर सकता हूं, केवल मुझे ऑर्डर कर दे। राहुल ने कहा कि दादाजी प्लीज मुझे प्रसिद्ध इंडियन फिल्म स्टार बना दीजिए। और फिर कुछ ही सेकंड्स में राहुल ने 1 मिनट सोचा और फिर कहा, नहीं, मेरे बहन की इच्छा ही मेरे लिए जरूरी है, इसलिए प्लीज उसे एक बड़ा परफॉर्मर बना दीजिए। और फिर कुछ ही सेकंड्स में जादू हो जाता है। रामोजी फिल्म सिटी इसी तरह की भारतीय फिल्मों की कलरफुल स्टोरीज का सेलिब्रेशन है। भाषा, धर्म, जाति और रंग यहाँ आके मिट जाते हैं। यहाँ हम दिल से भारतीय होने का उत्सव मनाते हैं। हमेशा दूसरे के प्रति दयालु रहे और खुशियां बांटे। प्लीज बी काइंड टू अदर्स एंड शेयर जॉय। देखा आपने, अद्भुत है जगह और यहाँ का जो सेट है, ओ माय गॉड। आई मीन, आप अगर कोशिश करो कि एक दिन में आप पूरा घूम पाओ तो बहुत मुश्किल है आपके लिए, क्योंकि यहाँ इतनी सारी चीज़ें दिखाने के लिए कि कहते हैं ना, कितना भी कोशिश करो बनी कुछ ना कुछ छूट ही जाएगा। तो वो ऐसे ही कुछ सीन है। अगर आपको यहाँ आना है तो आप सुबह सुबह जल्दी आ जाइए,
ताकि आप सब कुछ कवर कर सकें। अभी यहाँ पर कार्निवल फेस्ट चल रहा है, विंटर कार्निवल चल रहा है, इस वजह से एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें देखने को मिली हमें, डांस परफॉर्मेंस वगैरह और जो कार्निवल परेड वगैरह सब कुछ देखने को मिला हमें। शाम होते ही लाइटिंग्स आपने देखा ही, आई मीन बहुत ज़बरदस्त है। अगर कोई हैदराबाद आ रहा है तो मैं उसे डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा। टिकट के प्राइसेस मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं, आपको सब कुछ डिटेल्स दे दिया है मैंने वीडियो में, ताकि जब आप यहाँ आएँ तो आपको किसी प्रकार की कोई समस्या ना हो। सब कुछ ईजी अवेलेबल है, लेकिन आप जितना भी प्राइस पे करते हो सकता है कुछ लोगों को प्राइस थोड़ा हाई लगे, बट मैं आपको बता दूं जितना भी प्राइस आप इसमें पे करना है, एक एक प्राइस, एक एक पाई इसके लिए वैल्यूएबल है। क्या बोलूँ, आप जितना पैसा पे करते हैं ना वो सब वर्थ है यहाँ आने के लिए, सब देखने के लिए। मज़ा आ गया मुझे। तो उम्मीद है कि आपको भी वीडियो देख के उतना ही मज़ा आया होगा। मैंने कोशिश की आपको हर एक कुछ दिखाने की, फिर भी एक दो चीज़ें हैं जो छूट ही गई वक्त का अभाव होने के चक्कर में। सो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। मैंने कोशिश की वीडियो को 2-3 पार्ट में बनाने की। पहले मैंने सोचा था एक ही वीडियो बनाऊंगा और सब कुछ दिखा पाऊंगा आपको, पर ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाया। तो बाहुबली के लिए मैंने अलग वीडियो बना दिया और बाकी कार्निवल्स और बाकी इन चीज़ों के लिए एक अलग वीडियो बना दिया, और मैंने कोशिश की सब कुछ दिखाने की। तो बस यही था आज इस वीडियो में। मिलते हैं आपसे अगले किसी ऐसे इंटरेस्टिंग प्लेस पे कुछ इंटरेस्टिंग करते हुए और दिखाते कुछ और भी बेहतरीन चीज़ें। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले किसी ऐसी वीडियो में। तब अपना ख्याल रखें, खुश रहें, और जाने के पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर दें। वीडियो पसंद है तो लाइक एंड कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। चलिए बाय बाय, टेक केयर, साइनिंग ऑफ फॉर नाउ।